दोस्तों इस बाइक को मेरे पास लगभग 4 साल हो गए और 4 साल में इसमें इतनी प्रॉब्लम आई है कि मैं आपको क्या बताऊं। कभी कुछ फूक जा रहा है, कभी लाइट ऑटोमेटिक हो जा रही है, कभी हॉर्न डबल हो जा रहे हैं। मेरे को समझ में नहीं आ रहा इसमें क्या क्या नहीं हुआ, लेकिन अभी तक इसमें कोई मेजर इशू नहीं आया था। बट इस बाइक को मैं आज आपको बताऊं कि भाई लगभग 31,378 किलोमीटर चला चुका हूँ और अब जा कर के इसके इंजन में एक अजीब सी टिक टिक सी आवाज़ आती है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। और मतलब एक बहुत अनोइंग सी यार, अच्छी नहीं लगती। ऐसा लगता है जैसे इंजन या जनरेटर जैसा कुछ चल रहा हो, खट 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 ऐसी आवाज़ आती। तो एक बार आप सुनो और इसी वीडियो में मैं आपको उसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा कि भाई कंपनी वालों ने क्या किया। तो फिलहाल तो मैं अभी इसे सर्विस सेंटर लेके जा रहा हूँ, तो एक बार आप इसकी आवाज़ को सुन लो। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इम्पॉर्टेंट भी है भाई, हर यूट्यूबर के लिए ज़रूरी होता है। तो ठीक है, तो अभी मैं आपको इसकी आवाज़ सुनवाता हूँ। ये आप सुन रहे हो ना कैसी किट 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 की आवाज़ आ रही है, मतलब एक अजीब सी आवाज़ आ रही है। पहले ऐसी आवाज़ इसमें कभी भी नहीं आती थी। आप मेरी पुरानी वीडियो देख, एकदम मतलब बंद आवाज़ आती थी, ऐसा लगता नहीं था कुछ अलग से आ रही है। तो अभी हम इसे सर्विस सेंटर लेके जाते हैं और आपको पूरा बताएंगे खर्चा वगैरह। और वैसे ही शायद मेरी जो बाइक है वारंटी में नहीं है, जाने मैंने 2 साल की एक्सटेंडेड वारंटी ले ली थी इसकी। तो वो सब देखते हैं चल के, और आज मैं इसकी सर्विस भी करा दूंगा तो आपको एक प्रॉपर एस्टीमेट बता दूंगा कितना खर्चा हुआ और क्या प्रॉब्लम थी। ठीक है, तो फिर चलो सीधा पहुंचते हैं सर्विस सेंटर। तो आप सुन रहे हो ना भाई कैसी एक अजीब सी आवाज़ आ रही, टिक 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 टिक, मतलब पूरा ऐसा लग रहा है भाई जैसे जनरेटर है, ट्रैक्टर चल रहा हो। और मुझे लग रहा है यार इसमें टैपिट तो वैसे हाइड्रोलिक वाले होते हैं, वो वाले नहीं होते जो पहले आते थे, क्योंकि ये BS6 है ना, तो इसमें हाइड्रोलिक वाले टैपिट कर रखे हैं। देखते हैं भाई वहाँ जा कर के क्या होता है। तो फिर चलो चल रहे हैं। तो भाई सर्विस सेंटर हम आ चुके हैं और हमारा जो है वो जॉब कार्ड बन रहा है। तो मेरी जो बाइक है वो वारंटी में है अभी लगभग 1 साल। मैंने एक्सटेंडेड वारंटी ले ली थी, आप भी ले लिया, मतलब ले लेना। सही चीज़ है यार, शुरू में 1-2 हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पड़ते हैं लेकिन मन को शांति रहती है। तो अब यहाँ काम करा के मैं आपको लेके चलता हूँ। तो फाइनली भाई सारा काम हो चुका है बाइक के अंदर और मैं आपको प्रॉब्लम बताऊंगा तो आप भी हंसोगे। तो पहले मैं आपको इसकी आवाज़ सुनवा देता हूँ कि इसकी आवाज़ में कुछ सुधार हुआ है नहीं हुआ है। तो भाई सर्विस वगैरह सब हो गई, सब खर्चा मैं अभी आपको बताता हूँ। तो पहले आप इसकी आवाज़ सुनो कि कुछ चेंज आया है नहीं आया है, वो खटखट खटखट है या नहीं है। और अगर आपने शुरू में रीडिंग नोट करी होगी तो 378 थी कुछ, तो अभी मैं इससे लगभग 50-60 किलोमीटर भी चला चुका हूँ। तो मतलब एक वो था ना मन को शांति के लिए। तो अब मैं आपको आवाज़ सुनवाता हूँ इसकी। तो भाई देख रहे हो कोई भी अब एक्स्ट्रा कट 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 की आवाज़ नहीं है। जो इसकी मतलब प्रॉपर एक इंजन वाली आवाज़ थी वही आवाज़ अब इसमें आ रही है। कोई भी एक्स्ट्रा नॉइज़ नहीं है, नॉकिंग की कोई भी आवाज़ नहीं है। और मतलब आप भी सुन रहे होगे ना कैसी आवाज़ आ रही है भाई। अब जो है मैं यही कहना चाह रहा था कि एकदम इसकी जो आवाज़ आती है वो सॉलिड आती है। मतलब कहने का ये है कि कोई भी कुट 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 किट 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 नहीं थी, एकदम नॉर्मल आवाज़ आती है, वही अब आ रही है। तो भाई अभी मैं आपको प्रॉब्लम बताऊं तो प्रॉब्लम जो थी वो गाड़ी के अंदर मोबियल नहीं था। मुझे नहीं पता कैसे कम हुआ, क्योंकि गाड़ी में वैसे जो सर्विस पीरियड होता है वो 6 महीने या 5,000 किलोमीटर होता है और लगभग 2 लीटर 300 ml के आसपास इसमें तेल पड़ता है। लेकिन उसके बाद भी इसमें काफ़ी जो ऑयल था वो कम था। और इसमें जो आपके वो होते हैं ना टैपिट, वो आपके हाइड्रोलिक वाले होते हैं जो कि मोबियल में भीगे रहते हैं। तो वो चीज़ वहाँ पे वो सूखे चल रहे थे। अगर ज़्यादा टाइम और चलती तो शायद गाड़ी धुआं देने लगती, इसके रिंग कट जाते, कुछ ऐसा बोल रहे थे। और हो सकता है इसके पिस्टन में भी दिक्कत आ जाती, ऐसा उनका कहना था। अब मुझे नहीं पता इसमें क्या होता क्या नहीं होता। फ़िलहाल भाई अब इसकी जो आवाज़ है वो बिल्कुल सही हो गई है, मोबियल का लेवल भी एकदम प्रॉपर तरीके से है और अब इसमें कोई भी एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं है। गाड़ी हमारी धुआं भी नहीं दे रही है अभी तक तो फ़िलहाल। बाकी आगे देखते हैं क्या होता है। और मस्त चल रही है। और अगर मैं इसके सर्विस प्राइस की बात करूं तो इसमें मेरा जो खर्चा आया वो लगभग 700-800 रुपये लेबर चार्ज था। बाकी 1470 रुपये यानी 1480 रुपये वैसे हुआ। तो आप 21-2200 रुपये मान सकते हो, तो वो मेरा आया। बाकी इसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं गए। और गाड़ी मेरी है वो 1 साल के वारंटी में है, तो भाई आप भी एक्स्ट्रा एक्सटेंडेड वारंटी ले लो, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, 5 साल तक टेंशन फ्री। ठीक है, तो सही है भाई, वीडियो को ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। अगर कोई जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं।